हेलो फ्रेंड, वेलकम टू लैपटॉप सॉल्यूशन। आज हमारे पास एक आसूस का लैपटॉप आया हुआ है जिसका मॉडल नंबर है आसूस G513R। इस लैपटॉप को हम क्लीन करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है, तो इसको क्लीन करेंगे और इसमें स्क्रीन प्लेट वगैरह डालेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आप वीडियो को अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, ये सारे स्क्रू को आपको निकाल लेना है। यहाँ पे सारा स्क्रू लगा होता है। वैसे ये लैपटॉप तो पूरा स्क्रू निकला हुआ है, एक ही दो बस इसमें लगा हुआ है। इसको मैं निकाल रहा हूँ और आपको विशेष ध्यान देना है कि इसमें स्क्रू बड़ा छोटा लगा रहता है, इसको आप देख के निकालें। स्क्रू निकालने के बाद आपको ओपनर के माध्यम से ऐसे निकाल लेना है। ये पैनल को ओपन करने के लिए ओपनर की जरूरत रहता ही रहता है और ओपनर आपको प्लास्टिक का यूज करना है। अगर आप मेटल का ओपनर यूज कर रहे हैं तो इसमें लैपटॉप को स्क्रैच आता है, जिसकी आपको प्रॉब्लम भी देखना पड़ता है। ये ओपनर के माध्यम से इसको बहुत ही आराम से निकालना रहता है। अब देख रहे हैं मैं किस प्रकार से निकाल रहा हूँ, बहुत ही आराम से निकालना होता है। देख सकते हैं ये इधर का लॉक निकल गया है। लॉक निकलने के बाद इसको आराम से उठाना पैनल को। इसमें दो कनेक्टर लगा होता है, जो कि ये रहता है। मैं इसको पास ला के आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, इसमें दो कनेक्टर लगा हुआ है, ये और ये कनेक्टर लगा है, जो कि ये लाइट के लिए होता है, RGB लाइट के लिए होता है, जो यहाँ और यहाँ रहता है। तो इसको हम निकाल देते हैं, इसके कनेक्टर को। इसको भी बहुत ही आराम से निकालना होता है। अगर इसका कनेक्टर डैमेज हो गया तो ये प्रॉब्लम भी कर सकता है आपको। ये हमने पैनल निकाल लिए। पैनल निकालने के बाद आप इसमें SSD है, ये SSD के लिए इसको निकाल लेते हैं। ये हमारा SSD होता है, इसको निकाल लिए। ये SSD 512 GB का है, देख सकते हैं आप। इसको मैं जूम कर रहा हूँ और देख सकते हैं आप। इसको हम साइड में निकाल लेते हैं। ये हमारा लैन कार्ड होता है, इसी से हमारा इंटरनेट चलता है। ये देख सकते हैं, ये हमने निकाल दी। इसको भी साइड में रख देते हैं। अब ये हमारा रैम है, दोनों 8-8 GB का है। इसको भी हम आपको दिखा देते हैं। ये हमारा ये देख सकते हैं रैम, ये 8 GB का है, DDR5 है ये। इसको हम लगा देते हैं फिर से। और ये दूसरा रैम है, इसको भी आपको दिखा देते हैं। ये भी 8 GB का है, DDR5 है ये भी। इसको भी जहाँ लगा तो वहीं लगा देते हैं। इसमें टोटल 16 GB का रैम है। अब ये इसका कनेक्टर है, इसको भी निकाल देते हैं। ये देखिए, इसको आराम से निकालना होता है। ये भी कनेक्टर है, ये है इसका बैटरी का कनेक्टर है। इसमें एक पिन होता है, देखिए मैं इसको निकाल रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा आराम से निकालना होता है। तो देख सकते हैं इसका पिन निकल गया है, ये इसका पिन है। इसको भी साइड में रख देते हैं। अब ये इसका कीपैड का कनेक्टर है, इसको भी निकाल देते हैं। और इसका बैकलाइट का है ये वाला कनेक्टर, इसको भी हम रिमूव कर देते हैं। ये देखिए, और ये जो कनेक्टर है ये स्पीकर का है, जो कि साउंड के लिए होता है। इसको भी हम रिमूव कर देते हैं, देख सकते हैं। अब हम ये कनेक्टर निकाल देते हैं। ये जो है एक पावर का कनेक्टर है, जिसमें लैपटॉप चालू होता है। और एक कनेक्टर इसका पावर का लाइट का है, इसको निकाल देते हैं। अब ये जो कनेक्टर निकाल रहे हैं ये हमारा लैन का है। इसमें 4 कनेक्टर लगा हुआ रहता है, जो कि डिस्प्ले की ओर जाता है। इसको भी हम निकाल लेते हैं, आप देख सकते हैं। अब हम ये फैन का जो स्क्रू है, इसको मैं निकाल रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये दोनों मैंने निकाल दिया, ये देख सकते हैं। अब सेम इसमें भी 2 स्क्रू लगा हुआ रहता है, क्योंकि गेमिंग लैपटॉप का तो इसमें 2 फैन दिया रहता है। एक को रिमूव कर दिया और एक और ये स्क्रू है, ये आप देख सकते हैं। ये मैंने रिमूव कर दिया। ये इसका कनेक्टर है यहाँ पे, इसको भी हम निकाल देते हैं। ये हमने निकाल दिया कनेक्टर इसको। यहाँ पे भी इसको कनेक्टर है, इसको भी हम निकाल देंगे। फैन को उठाना पड़ेगा थोड़ा सा, ये निकाल देंगे।
ये देख सकते हैं। वैसे इसमें डस्ट तो नहीं है इस फैन में, इसको हम साइड में कर देते हैं। तो ये हमारा डिस्प्ले का केबल है, इसको भी हम निकाल देते हैं। और ये जो स्क्रू है इसको भी निकाल देते हैं। ये मदरबोर्ड के स्क्रू है जो कि इसको फिट रखने के लिए लगा हुआ है।